कॉल आयले एक डेड बॉडी पोंड लेका फ्लोट जाता म्हूण वास्को फायर स्टेशना आनी आमी आयल्ले तर पयले एक लेबर पयस दिसताले एक डेड बॉडी फ्लोटींग दिसताली तळें अबाउट 30 मिटर्स हेजे कडच्यान काटा वयल्यान सो आमी ती मॅनेज केली रेस्क्यू रोप घालून ओडून हाडली आनी मागीर कळ्ळें की तो एक लेबर म्हूण कंस्ट्रक्शन लायनी काम करतालो तेगे कॉन्ट्रॅक्टर बी आयलालो सो पुलिशेन ती आपल्या ताब्यान घेतला पोस्टमॉर्टम करून फर्दर एक पोस्टमॉर्टमाक घेतला तेणी कॉन्ट्रॅक्टरान एग्री केला आपलो मनीस म्हण तो लेबर म्हूण आनी तेका लागून तेगे वेरिफिकेशन चालू आहा तेंचे कडेन म्हणटा 25 वर्सांचो बिहाराचो लेबर म्हूण म्हाका कोण तरी अशी कन्फर्म येवना न्हू आधार कार्ड बी पळोवन सांगता ते ससुर का नाती ठीक से पकड़ो गले में मत बीमारी था। कौन सा साइड पे काम करता था? यही साइड पे रेडीमेड का साइड था वास्को होटल। क्या काम करता था वो? स्टील बार बेंडिंग। कब से मिसिंग था ये संडे रात में बोल रहा था। आपने कंप्लेंट भी कुछ किया था? हाँ कंप्लेंट किया था? कंप्लेंट नहीं किया था अभी आज हम लोग दिख रहा था किधर गया करके देखने के लिए इधर वास्को इसका सब ढूंढना कल भी ढूंढना फिर आज करके कल कंप्लेंट करने के लिए सोच रहा था। वास्को होटल का काम चला था उसमें काम करता था ये? हाँ लेकिन काम कर अभी बीमार है बोल के 20 दिन से वो काम नहीं कर रहा है।